स्टार्ट कर रहे हैं। और सबसे पहले मैं अपने फ्रेंड से मिला दूँ आपको सबको। आजा जूस माय फ्रेंड अंकुश, इसका वैसे हम प्यार से बोलते हैं जूस। और ये पर मेरा हमारे खास दोस्त, आ जाओ हमारे प्रतीक भाई मैक्सी। असली नाम है प्रतीक कौशल और वैसे इंस्टाग्राम पे फेयरलेस बास्टर्ड। ये तो अब हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं और सबसे पहले आपको दिखा दूँ यहाँ पे अपनी पैकिंग। हमारे पास व्हीकल है, ये स्कूटी है एक और एक ये वाली स्कूटी है। बट हम पहले जाने वाले थे इसमें गाड़ी में, बट गाड़ी की थोड़ी प्रॉब्लम हो गई तो हम इसके वजह से हम यहाँ स्कूटी में आए। वैसे हमारे पास सामान बहुत ज़्यादा हो गया, उसकी ये आपको दिखा दूँ। कभी आके देखो अपने फ्रेंड्स के साथ वैलेंटाइन डे बना के देखो, चेक करके देखो कैसा वैलेंटाइन डे कैसे मनता है। दोस्तों आपको जरूर अच्छा लगेगा। ये देखो बादलों की गोद में और यार पेट्रोल लेके आ यार हम अब ये निजाम देखा तो कुछ भी देखा। Without music we are dancing. Views check. View. दिखाओ।
ब्रो चॉकलेट प्लेट है ये तो प्लेट कोई सिंपल प्लेट ही दे दे हैं हाँ सिंपल प्लेट दे दो प्लेट ही दे दे भाई टेस्ट मिल जाए ना मैं तो इसके ऊपर पड़ी तो है बोले बंदा नहीं आ रही हुआ ये सब इंग्रेडिएंट्स है प्याज डाल दिया इसमें ये टमाटर ये अदरक डाल दे अदरक लहसुन डाल दे कुछ ये